थरे नजर पकांतु काश्मीर से प्राकृतिक सौंदर्य उपरे सबुजिमारे भरिथिबा पर्वतमाला ठाए ठाए बरफर धला चादर हाथ पांतरे आकाशर बादल सांगकु पहाड़ घेरा सबुजिमा भितरे खोला पड़िया प्रकृतिर सुरक्षित कोଳରେ भारत मातार पिलामाने करुथिले मौज मस्ती कुनी पिलांक ठारु वयस्कंक पर्यंत समस्ते खुशी रे मशगुल थिले। खोला आकाश तले सबुज पड़ियारे हजार हजार लोक किए हिंदी कहूतिला तो किए उड़िया तो किए गुजराती को बिहारी भाषा सिना थिला अलगा अलगा किंतु दूररू दिसुथिला सते जेमिति समस्ते गोटिए परिवारर। सतरे मुहर ए हस कहीदेउछि सेमाने केते खुश काहेकि बा न हेबे सेमाने तो हेउछंती ए भारत मातार संतान निज माँ कोଳରେ खेलिबा बेले किए कौन दुखी होई पारे ए हस खुशी हेउछि ताहार ही प्रमाण। देखंतु स्वामी स्त्री को ए जोड़ी एबे सोशल मीडिया रे खूब भाइराल हेउछि। चारिपटे पहाड़ आउ नईकूल पथर रे रोमांस सते जेमिति प्राकृतिक सौंदर्य को आहुरी स्वतंत्र कर देउछि। ठीक एमिति ए जोड़ींकर बरफ सह खेल गीतर ताले ताले दुहे बनाइछंती ए जमानिया रील्स रे। चारिपटे बरफ आच्छादित सबुजिमा पहाड़ आउ ता मझिरे स्वामी स्त्री भिडियो शूट जेते थर देखिले भी आखि हटुनी। केवल एमाने नुहंती खुशी रे मशगुल पर्यटकों मनरे एमिति अनेक थिले जे रील्स बनाइबा सह प्राकृतिक सौंदर्यर उपभोग करिसंती। रूप चेन रो किए मजा नेउछि तो आउ किए निज जीवन साथी सह खुशीर मुहूर्त को साउंडुछि। छोटो पिलांको घोड़ा सवारी ठारू प्रकृति कोଳରେ भेल बुरीर मजा ता भितरे पुणी झरणार कुळुकुळु नाद बापा मांको सांगरे पुअर फोटो उठा हेउ कि पहाड़र शीर्ष को जाई सारा काश्मीर दृश्य को कैमेरा लेंस रे कैद करिबार जिद सबू केवल देउथिला खुशी खुशी आउ खुशी। हेले एबे आउ नाही सेई 3 दिन पुराना पहलगाम रो खुशी। 2025 एप्रिल 22 दिन 11:34 अचानक से खुशीर मुहूर्तटा दुखर कला बादल रे कुआड़ी हजिगला। एबे देखंतु पहलगाम रो से प्राकृतिक सौंदर्य भरा पड़िया को सतकु सत सबु जेमिति नीरबी जाइछि। चलचंचल सहरटा पूरा खांखा हो जाइछि। कल्पना कले एमिति लागुछि जेमिति सतेज और सबु बेले धान दौड़े व्यस्त मृगटा आज वृद्धर बयस सीमारे निजकु शांत करि दैछि। हजार हजार पर्यटकों गहली रे पदाकु व्यस्त दिशि आसुथिबा पहलगाम आज जेमिति अपेक्षा करिछि गोटी पर्यटक को। आपणको ना कोन कोन आपणको धर्म टिके नमाज पढ़िले एतिकी कथा हुए तो केही जणे शुणुथिबे किंतु बंधुकरू गुड़ीर शब्द प्राय समस्ते शुणिथिबे। पर्यटक एबे भी भाबुथिले बाण के बेलून फुटिबार शब्द किंतु कई मिनिट परे केही किछि बुझिबा आगरू अंधाधुन गुली बाजुथिला आउ जनक परे जणे पर्यटक टळी पडुथिले आतंकीक गुली रे। जिए जुआड़े पाइला धाइला छोटो छुआ महिला और मुसलमान को छाड़ी केवल हिंदू को टार्गेट करी मारिले। हस खुशीर से स्थानटा किछि मिनिट रे बनिगला श्मशान घाट बदलीगला चित्र सबुज बणरे निया लागिला परी कई मिनिट परे जुआड़े देखिबो खाली सुबुथिला कांद बोबाड़ी कहार भाई तो कहार स्वामी कहार बापा तो कहार पुओ सबुदिन पाई तांको जीवन सबु हजिगला से प्रकृतिर कोଳରେ। जो स्थान खुशी देइथिला सेई स्थानटा ही बनिगला दुखर एक भयानक स्मृति। काश्मीर जहाकू आमे देशर मिनी स्विट्जरलैंड कहुए सबु बेले आतंकर घेରରେ रहुथिला किंतु 2019 परे स्थिति एठी बेस बदलीगला। सुरक्षार चटाण एते मजबूत होइगला जे पर्यटक सबु निर्भीक होई आसिले। सद्य रिपोर्ट मुताबक जो पहलगाम को 2014 पूर्व मात्र 40 ରୁ 45 लक्ष पर्यटक आसुथिले ए भितरे से संख्या कोटी कोटी रे पहुंची सारिथिला। 2024 रे रेकर्ड संख्यक 3.5 कोटी देश विदेश पर्यटक पहलगाम जाइथिले। आशा करा जाउथिला 2025 रे ए रेकर्ड भांगी 4 कोटी 50 लक्ष रे पहुंचबो।
କାରଣ ବର୍ଷ ଆରମ୍ଭରୁ ଏ ଭିତରେ 8.5 ଲକ୍ଷରୁ ଅଧିକ ପର୍ଯ୍ୟଟକ ଯାଇସାରିଥିଲେ। କିନ୍ତୁ କିଏ ଜାଣିଥିଲା ପ୍ରକୃତିର କୋଳରେ ପୁଣି ଆତଙ୍କବାଦର ପୁରୁଣା ଗ୍ରହଣ ଲାଗିଯିବ ଆଉ ରେକର୍ଡ ପରିବର୍ତ୍ତେ ଭୟର ବଡ଼ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଙ୍କି ମାରିବ ଯେ ପହଲଗାମ ଆଉ କେତେଦିନ ପରେ ପୁଣି ପର୍ଯ୍ୟଟକଙ୍କୁ କୋଳାଇବ। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ, ଦିନାଙ୍କ ଟିଭି।